Hey guys, this is Sarthak and you are watching Modex Tech. So guys, आज की इस वीडियो में we will be talking about some of those common mistakes which people generally do while building their PC. कुछ ऐसी गलती है जो कि लोग अक्सर कर देते हैं अपने PC को बिल्ड करते समय, जो कि मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि स्पेशली मेरे सब्सक्राइबर्स तो यार ऐसी गलतियां आप बिल्कुल भी ना करें। तो मैं आप लोगों को टॉप 10 ऐसी मिस्टेक्स बताने वाला हूं जो कि जनरली पीपल कर देते हैं while building their गेमिंग PC या फिर स्ट्रीमिंग PC या फिर कोई भी प्रोडक्टिविटी वाला PC। तो इस वीडियो में इस चीज के बारे में बात करेंगे, तो चलिए तो फटाफट से इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सो गाइस यार, मेरे चैनल पर बात करी जाती है पीसी रिलेटेड कंटेंट के बारे में, तो अगर आप लोगों का भी इंटरेस्ट है इन्हीं सब चीजों में तो फटाफट से दबाओ उस चैनल को सब्सक्राइब के बटन को। क्या कर रहे हो यार, दबाओ सब्सक्राइब के बटन को, साथ में दबाओ उस बेल आइकन को, ताकि मैं फ्यूचर में जो भी नई वीडियो डालूंगा मिल जाएगी आप लोगों को उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। तो अब फटाफट से बढ़ते हैं हमारी दोस्त कॉमन मिस्टेक्स की तरफ जो कि जनरली लोग कर देते हैं, और टोटल ऐसी 10 मिस्टेक्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं। तो बढ़ते हैं हमारी मिस्टेक्स की तरफ, और सबसे पहले बात करते हैं हमारी सबसे पहली मिस्टेक के बारे में। नो द पर्पस। किस पर्पस के लिए आप अपना पीसी बिल्ड कर रहे हो वो आप लोगों को पता होना चाहिए कि मैं उसके ऊपर गेमिंग करूंगा, मैं उसके ऊपर स्ट्रीमिंग करूंगा, मैं गेम्स को लाइव स्ट्रीमिंग करूंगा, या फिर उसके साथ साथ मैं कुछ वीडियो एडिटिंग वाला काम भी करना चाहता हूं गेमिंग के साथ साथ अपने पीसी के ऊपर, या फिर मैं भी कोई ऐसा 3D वर्कलोड वाला काम करना चाहता हूं, फोटोशॉप चलाना चाहता हूं। तो जो आपका पर्पस है ना, वो आप लोगों को चेक करना पड़ेगा कि आपका पर्पस क्या है। अगर आप जनरली बता रहा हूं, जो आज मॉडर्न डे सिनेरियो जो आज की डेट में चल रहा है मार्केट के अंदर, वो ये चल रहा है कि अगर आपको करनी है ओनली गेमिंग, कोई मतलब नहीं है स्ट्रीमिंग से, आपको सिर्फ अपने पीसी के ऊपर बैठना और गेमिंग करनी है, तो आप जाओगे इंटेल की तरफ। और अगर आपको करना है मिक्स काम करना है कि आपको स्ट्रीमिंग करनी है साथ साथ गेम्स भी खेलने हैं, या फिर आपको गेम्स अलग से खेलने हैं, वीडियो एडिटिंग वाला काम अलग करना है, तो अगर आपको दोनों ही काम करने हैं तो उसके लिए तो आपको राइजन की तरफ जाना पड़ेगा। या फिर अगर आपको सिर्फ और सिर्फ वीडियो एडिटिंग या फिर कोई भी ऐसा काम करना है जो कि सीपीयू इंटेंसिव होता है, फिर तो आप जाओगे राइजन की तरफ। तो मॉडर्न डे सिनेरियो ऐसी चल रहा है कि आपको इंटेल की तरफ जाना है अगर आप गेमिंग करते हो, और अगर आपको साथ में प्रोडक्टिविटी वाला काम करना है तो आप जाओगे राइजन की तरफ। मिस्टेक नंबर 2, मेक अ सीपीयू एंड जीपीयू अकॉर्डिंग टू योर नीड्स। अब देखो भाई, अगर आप एक पीसी बिल्ड देखते हो कि यार मेरा 50,000 रुपए का बजट है, और आपने जाके एक पीसी बिल्ड देख लिया कि भाई 50,000 रुपए में ये पीसी बिल्ड होता है, ठीक है, तो आप गए और आपने जाके वही पीसी कंपोनेंट्स बाय कर लिए, लेकिन हो सकता है कि वो सीपीयू और जीपीयू का जो आपने कॉम्बो बाय करा है वो आपके लिए तो बिल्कुल भी नहीं था। उस 50,000 के पीसी के बिल्ड के अंदर उसने Core i5 9400 का यूज कर लिया, जबकि आपको कोई ऐसा काम करना था जैसे कि आपको कोई भी 3D वर्कलोड करना था, एनिमेशन वाला काम करना था, या वीडियो एडिटिंग करनी थी, तो उस चीज के अंदर तो आपका राइजन का प्रोसेसर ज्यादा बेटर रहेगा ना। तो आपको सीपीयू और जीपीयू का जो कॉम्बो लेना है वो अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग लेना है। अगर आपका वीडियो एडिटिंग में ज्यादा काम है तो आप एक भारी सीपीयू लोगे और थोड़ा हल्का जीपीयू लोगे, और अगर आपको सिर्फ गेमिंग करनी है तो आप एक भारी जीपीयू लोगे और हल्का सीपीयू लोगे। ऑब्वियस सी बात है यार, अगर प्रोडक्टिविटी वाला काम करना है तो सीपीयू हमें हैवी चाहिए, थोड़ा सा मतलब बेहतरीन, थोड़ा महंगा वाला सीपीयू चाहिए, और अगर हमको गेमिंग ज्यादा करनी है तो हमको फ्रेम्स ज्यादा चाहिए होंगे, इसके लिए हमें जीपीयू ज्यादा अच्छा चाहिए। आ गया ना समझ में, कॉमन सेंस वाली बात है। अब बढ़ते हैं हमारी मिस्टेक नंबर 3 की तरफ। डोंट इन्वेस्ट मच इन मदरबोर्ड इफ यू आर इन अ टाइट बजट। अगर आप बहुत ज्यादा टाइट बजट में हो तो महंगे मदरबोर्ड लेने की कोई जरूरत नहीं है। B450 के सस्ते मदरबोर्ड भी आते हैं, महंगे मदरबोर्ड भी है। B450 मदरबोर्ड 6,500 रुपए से शुरू हो जाता है और 12-13 हजार रुपए तक जाता है। तो महंगा मदरबोर्ड लेने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आप सोचो मैं B450 टॉमहॉक लाऊंगा और बजट बहुत कम है, तो वो पैसे बचाओ और अपने सीपीयू और जीपीयू में लगाओ और एक 6,500 रुपए वाला बेसिक सा एक B450 मदरबोर्ड ले लो। बेसिक में आता है हमारा जैसे कि MSI का B450 प्रो वीडियो, बहुत ही ज्यादा यार अच्छा मदरबोर्ड है, और सिर्फ 6,500 रुपए के ऊपर आता है और डिसेंट लेवल की ओवरक्लॉकिंग भी करवा देता है। ज्यादातर मैं अपने पीसी बिल्ड के अंदर वही मदरबोर्ड आप लोगों को सजेस्ट करता हूं। तो जो मदरबोर्ड से आप पैसे बचाओगे उसको अपने सीपीयू और जीपीयू में लगाओ ना, ताकि आपको ज्यादा परफॉर्मेंस देखने को मिले। मिस्टेक नंबर 4, जनरली पीपल क्या करते हैं कि यार मान लीजिए उनके पापा ने कहा कि भाई मैं आपको 80,000 रुपए दूंगा, उसके अंदर आप लोगों को पीसी बिल्ड कर लेना है, तो वो जाके क्या करते हैं कि वो 80,000 रुपए का पीसी बिल्ड देखते हैं जाके। भाई मॉनिटर भी तो खरीदना है, तो 80,000 रुपए के अंदर सब कुछ लेना है, पेरिफेरल्स भी लेने हैं आप लोगों को पीसी के अलावा, तो इसलिए आप पीसी बिल्ड देखो 60 to 65,000 रुपीज का। और जनरली लोग जो साथ में गलती करते हैं वो ये करते हैं कि वो गलत मॉनिटर बाय कर लेते हैं। आपका पीसी आपको 75 हर्ट्ज से ऊपर दे सकता है, लेकिन वो बाय कर लेता है 60 हर्ट्ज 60 हर्ट्ज का मॉनिटर या फिर 75 हर्ट्ज का मॉनिटर। सो दैट विल नॉट वर्क फॉर यू गाइस। आपको एक अच्छे मॉनिटर के अंदर भी इन्वेस्ट करना पड़ेगा। जितना इन्वेस्ट आपने अपने पीसी के अंदर करा है, उतना ही आप लोगों को इन्वेस्ट अपने
मॉनिटर के अंदर भी करना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि यार जब आपका पीसी आपको 100 FPS दे रहा है तो वो 100 FPS का आप लोगों को मजा भी तो आना चाहिए। 60 हर्ट्ज का मॉनिटर ले लोगे तो 60 FPS ही दिखेंगे, बाकी के 40 FPS कूड़ा हो गए वो, और आपके पैसा भी कूड़ा हो गया साथ में। इतना भारी जीपीयू लेने का फिर क्या फायदा। RTX 2060 ले लेते हो आप लोग, साथ में 2060 सुपर ले लोगे, 2070 ले लोगे, GTX 1660 Ti ले लोगे। ये सारे जितने भी ग्राफिक कार्ड्स हैं ना, ये बहुत अच्छे ग्राफिक कार्ड है और आप लोगों को हाई रिफ्रेश रेट की गेमिंग करवाते हैं। साथ में ले लोगे आप 1080p 60 हर्ट्ज का मॉनिटर, फिर क्या फायदा भाई जब आप उन FPS का फायदा ही नहीं उठा पा रहे। तो ये गलती मत किया करो मॉनिटर के अंदर, और थोड़ा एक अच्छा बजट रखा करो मॉनिटर के लिए। 10-15 हजार रुपए के आसपास आप लोगों को 1080p 144 हर्ट्ज वाले मॉनिटर बहुत ज्यादा इजीली मिल जाते हैं। और ऊपर पोल में बताओ अगर आपको वीडियो चाहिए कि बेस्ट मॉनिटर हर एक बजट के हिसाब से कौन सा है, उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। अगर आप कहोगे तो ऊपर वोट कर देना उसमें। मिस्टेक नंबर 5, बाय रैम इन डुअल चैनल। डुअल चैनल के लिए रैम बाय करो, मतलब अगर आपको 16 GB रैम लेनी है देन बाय 8 GB रैम की 2 स्टिक्स। अगर आपको 8 GB लगानी है देन बाय 4 GB रैम वाली 2 स्टिक्स। और साथ ही में बाय रैम अकॉर्डिंग टू योर CPU। इस चीज के ऊपर मैं एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका। अगर डिटेल में समझना है कि CPU के अकॉर्डिंग रैम किस तरीके से खरीदी जाती है, इंटेल के लिए अलग तरीके से रैम को बाय करी जाती है, राइजन के लिए अलग तरीके से रैम बाय करी जाती है, उसकी लिंक ऊपर ये रही, जाके इसके ऊपर क्लिक करो। मतलब अभी नहीं, बाद में कर लेना, जब ये वीडियो खत्म हो जाए उसके बाद जाना उस वीडियो के ऊपर और उसको जाके देख लेना, और आपको पूरा समझ में आ जाएगा कि CPU के अकॉर्डिंग हम लोगों को रैम किस तरीके से बाय करनी चाहिए, और रैम डुअल चैनल में क्यों चलानी चाहिए वो भी मैंने उस वीडियो के अंदर आप लोगों को बता रखा है। मिस्टेक नंबर 6, जनरली जो लोग क्या करते हैं कि यार महंगे महंगे पीसी बिल्ड कर लेंगे बट दे चीप आउट ऑन देयर पावर सप्लाई। पावर सप्लाई बहुत सस्ती वाली ले लेते हैं, और ये जनरली इंडिया के अंदर बहुत बड़ी वाली प्रॉब्लम है कि 800-1000 रुपए वाली पावर सप्लाई वो साथ में अपने पीसी बिल्ड में लगा लेते हैं। मतलब 50,000 रुपए के कंपोनेंट्स के साथ तुम 1000 रुपए वाली पावर सप्लाई लगा रहे हो, फिर भाई प्रोटेक्शन क्या रही। पावर सप्लाई ही एक ऐसी चीज होती है जो कि आपके सभी कंपोनेंट्स को पावर प्रोवाइड करती है, जैसे कि नाम में छुपा हुआ है पावर सप्लाई। पावर को सप्लाई करना टू ऑल दोस कंपोनेंट्स व्हिच आर प्रेजेंट इन योर कैबिनेट। कैबिनेट के अंदर ग्राफिक कार्ड लगा है, CPU लगा है, रैम लगी है, जो भी लगा हुआ है, स्टोरेज डिवाइसेस लगे हुए हैं, आपकी CD ड्राइव लगी हुई है, कुछ भी लगा हुआ है, सबको पावर सप्लाई मतलब इनडायरेक्टली मैं कहना चाहता हूँ ये हार्ट होता है हमारे पीसी का। जैसे हमारा हार्ट ब्लड को पंप करता है, इसी तरीके से जो हमारी पावर सप्लाई होती है वो करंट सप्लाई करती है, करंट को पंप करते हैं हमारे पूरी पीसी में। तो एक अच्छी पावर सप्लाई जरूर से लिया करो। कॉर्सएयर, कूलर मास्टर, ये सब जो बनाते हैं 2-3 हजार रुपए की पावर सप्लाई, पागल थोड़ी बैठे हैं, उसके अंदर अच्छे अच्छे कंपोनेंट्स लगाते हैं ताकि आपके पीसी को डिसेंट अमाउंट तरीके से, मतलब जिस कंपोनेंट को जितनी पावर चाहिए वो उतनी प्रोवाइड कर सके उसको, और ज्यादा पावर ना दे दे ताकि आपके कंपोनेंट्स डैमेज ना हो जाए, और कम ना दे दे ताकि आपके जो कंपोनेंट्स है वो ढंग से वर्क ना कर पाए। तो एक अच्छी पावर सप्लाई का होना पीसी बिल्ड के अंदर बहुत जरूरी होता है। मिस्टेक नंबर 7, गिव मोर प्रेफरेंस टू परफॉर्मेंस ओवर एस्थेटिक्स। एस्थेटिक्स से ज्यादा परफॉर्मेंस में ध्यान दो भाई। RGB करके क्या कर लोगे? अगर आपके पास बजट ही है 40,000 रुपए का, 50,000 रुपए का, तो हार्डली मेरे हिसाब से कोई कंपोनेंट उसके अंदर ऐसा लगेगा जिसके अंदर आप लोगों को RGB मिलेगी। RGB के पीछे इतना मत भागो। वो महंगी महंगी रैम लगा लेते हैं कि भाई हमको तो RGB चाहिए, पूरी दिवाली मनानी है उनको तो अपने कैबिनेट के अंदर। ऐसा करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। परफॉर्मेंस ही नहीं मिल रही तो क्या करोगे अपने पीसी का? तो भाई एस्थेटिक से ज्यादा प्रायोरिटी दो अपनी परफॉर्मेंस को। महंगे से महंगे अच्छे अच्छे कंपोनेंट बाय करने की कोशिश करो। उस बजट के अंदर हम किस तरीके से ऐसे कंपोनेंट्स बाय कर ले कि हमको ज्यादा परफॉर्मेंस मिले, ना कि मैं RGB कैबिनेट ले लूं, सस्ती कैबिनेट ले लो, बाद में ले लेना यार कोई RGB वाली कैबिनेट। अभी परफॉर्मेंस को प्रायोरिटी दो, एक अच्छे कंपोनेंट्स के अंदर इन्वेस्ट करो ताकि आपको अच्छी परफॉर्मेंस मिल सके अपने पीसी से। मिस्टेक नंबर 8, देखो भाई लोग ज्यादातर क्या गलती कर देते हैं कि जब कैबिनेट बाय करने जाते हैं ना तो वो ये कर देते हैं कि ऐसी कैबिनेट बाय कर लेते हैं जिसके अंदर एयर फ्लो अच्छा नहीं होता, और साथ ही में आपको थोड़ा सा फैंस का भी बजट बना के चलना है अपने पीसी के साथ में। कि भाई देखो आपने कैबिनेट बाय करी, मान लीजिए आपने एक अच्छी एयर फ्लो वाली कैबिनेट बाय करी, लेकिन उसके अंदर फैन ही सिर्फ एक दिया गया पीछे की साइड, तो आपको फ्रंट साइड में फैन लगाने पड़ेंगे, आपको ऊपर की साइड लगाने हैं, टॉप में माउंट करने हैं तो आपको उसके लिए फैंस को बाय करना होगा। तो आपको
आपको थोड़ा सा फैंस का भी बजट लेके चलना अपनी कैबिनेट के हिसाब से। अगर कैबिनेट के अंदर नहीं दिए गए हैं तो अलग से फैंस को बाय करो ताकि प्रॉपर एयर फ्लो बन सके आपके कैबिनेट के अंदर। और एयर फ्लो के ऊपर थोड़ा ध्यान दिया करो कि जो कैबिनेट बाय कर रहे हो ना उसको एयर फ्लो काफी अच्छा होना चाहिए, कि प्रॉपर इनटेक वाले फैंस अलग हो और जो एग्जॉस्ट फैन है वो आपका अच्छी तरीके से लगा हुआ हो और साथ में काम भी करें भाई। मतलब प्रॉपर प्लेसमेंट होनी चाहिए इन सब चीजों की ताकि आपका जो पीसी है वो ठंडा रहे और थर्मल थ्रॉटलिंग जैसे इश्यूज हमें देखने को ना मिले। मिस्टेक नंबर 9, नेवर यूज पायरेटेड विंडोज। देखो भाई, पायरेटेड विंडोज को यूज करने का ये नुकसान होता है कि जनरली माइक्रोसॉफ्ट कई बार क्या करता है कि बहुत ज्यादा ऐसे इंपॉर्टेंट हमको अपडेट्स प्रोवाइड करता है जिसकी हमारे पीसी को बहुत ज्यादा जरूरत होती है फॉर सिक्योरिटी पर्पस या कोई भी ऐसा पर्पस हो सकता है जिसकी वजह से हमारी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाए पीसी की। जी हाँ, अपडेट से कई बार क्या होता है थोड़े बहुत बग फिक्सेस हो जाते हैं जिसकी वजह से जो हमारा पीसी है थोड़ी सी उसकी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाती है। हो सकता है आपके गेम्स के अंदर भी आप लोगों को थोड़ा सा बेनिफिट इस चीज का देखने को मिल जाए। अगर पायरेटेड विंडो यूज करोगे तो आप कैसे अपडेट करोगे? हो सके तो जेन्युइन विंडोज का यूज करो। अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी कि आप कैसे सिर्फ 10 से लेके 12-15 डॉलर के अंदर एक अच्छी खासी एक विंडोज की की को कैसे बाय कर सकते हो, जाके देख लो, मेरे चैनल पर इसके बारे में वीडियो पड़ी हुई है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, मिस्टेक नंबर 10, नेवर यूज 120 GB SSD। जनरली लोग क्या करते हैं कि यार 1500-1600 रुपए की एक 120 GB की SSD उन लोगों को मिल जाती है, उन्हें लगता है कि बहुत सस्ते में काम हो गया। 30-40 GB की तो हमारी विंडोज हो गई, ठीक है। 120 में भी पूरी 120 नहीं मिलती, 110 के आसपास ही मिलती है। 40 उसमें से चली गई, बच्ची अब हम पे 70। अब उस 70 GB के अंदर आप, मैं बता रहा हूं, अगर आप 4-5 सॉफ्टवेयर भी नहीं डाल पाओगे, अगर एक गेम भी डाल लिया ना 50 GB का तो भी बस 20 GB खाली रह गई। तो ये नुकसान होता है यार 120 GB का कि आप फ्रीडम, मतलब पूरी फ्रीडम नहीं होती आप लोगों की आप अपने अच्छे तरीके से सॉफ्टवेयर्स को इंस्टॉल कर पाओ। मिनिमम अगर 240 GB लोगे तो 3-4 गेम्स आप इजीली इंस्टॉल कर लोगे अपनी विंडोज के साथ साथ SSD के अंदर। तो ये एक फायदा रहता है कम से कम 240 GB SSD बाय करने का। बल्कि मैं तो कहता हूं 480 GB की लो अगर बजट है तो उसमें तो भाई पूरी की पूरी फ्रीडम हो जाती है कि आप फिर अच्छे खासे अमाउंट ऑफ गेम्स और साथ ही साथ अपनी विंडो को इंस्टॉल कर पाते हो। लगभग 2400 रुपए के आसपास की आप लोगों को मिल जाती है SSD 240 GB की और 120 की मिलती है 1500-1600 रुपए के। तो थोड़ा सा ही डिफरेंस है। अगर इन्वेस्ट कर सकते हो तो अपने आप को 120 GB से 240 GB पे पुश करो। और जितने भी मैं काफी सारी चीजों के बारे में इस वीडियो के अंदर बात कर रहा हूं ना, जैसे SSD हो गई और भी बहुत सारी चीजें, तो इन सब चीजों की लिंक्स भी आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। बाय करना चाहते हो तो जाके बाय कर सकते हो। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जरूर से लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर से शेयर करें।